आइए जानते हैं जॉन डियर के नए 5105 40 HP 4-व्हील ड्राइव ट्रैक्टर के बारे में। 4-व्हील ड्राइव से सॉइल कॉम्पैक्शन कम होता है, जिससे फसल का अंकुरण अच्छा होता है और खेत में पानी जमा नहीं होता। इस 4-व्हील ड्राइव ट्रैक्टर पर मिलता है अधिक टॉर्क और कम व्हील स्लिपेज, जो प्रोडक्टिविटी को बढ़ाता है। इसका 4-व्हील ड्राइव देता है ट्रॉली खींचने के लिए ज्यादा पुलिंग पावर। इसमें है सील्ड फ्रंट एक्सल, जिससे आपका ट्रैक्टर पडलिंग एप्लीकेशन में चले सालों साल। फिर से फर्स्ट 4-व्हील ड्राइव